भाइयों पहले ये सुनो। संभवतः थड़ा से कनौरा रोड के निर्माण में घटिया सामग्री और घटिया काम को लेकर ग्रामीणों में भारी गुस्सा है, जिसके कारण उन्होंने निर्माण कार्य रुकवा दिया है। घटिया सड़क से पैसे की बर्बादी और भविष्य में जल्दी खराब होने का डर है, और वे निष्पक्ष जांच और मानकों के अनुसार गुणवत्तापूर्ण सड़क बनाने की मांग कर रहे हैं। राम राम भाइयों। तो ये अपना थाना से कनौरा का रास्ता, जिला प्रतापगढ़, RJ 35। तो दोस्तों ये रोड जो है ना, पूरी तरीके से इसका निर्माण सही तरीके से नहीं हो पाया, इसलिए ग्रामीणों ने किया चर्चा आने पर कार्य हुआ स्टॉप। गाइस, इसके बारे में आपकी क्या राय है कमेंट में बताइए, और ये रास्ते का सही से निर्माण करवाने के लिए इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा। ये हमारे यहाँ पर भी नए पूरे राजस्थान में ऐसे रोड बन रहे हैं। MP में और अच्छे रोड बनते हैं, लेकिन राजस्थान में अच्छे रोड नहीं। स्कूल से आने जाने वाली बस वाले परेशान, स्कूल के बच्चे परेशान। इसके बारे में आपकी क्या राय है कमेंट में।